कौन सा रोड पे खड़े हो आप और क्या स्थिति है? ये लोहागढ़ से पंचशील का जो लिंक रोड है, ग्लोबल कॉलेज वाला रोड भी ये कहलाता है। यहाँ पे एक जो राष्ट्रीय पक्षी अपना मोर है, उसका शत विशिष्ट शव यहाँ पड़ा हुआ है। तो मुझे देख के थोड़ा आश्चर्य हुआ। तो इसको थोड़ा शायद कुत्ते वुत्ते नोच रहे थे क्या, मतलब इसका शव शत विशिष्ट पड़ा है और इसकी कोई कदर नहीं है। और ये राष्ट्रीय पक्षी है, विलुप्ति के कगार पे है, बहुत कम बचे हैं। इनकी कोई देख रेख नहीं है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट भी थोड़ा इस पर ध्यान दे। और उसको कुत्ते नोच रहे थे, थोड़ा शव बचाओ, बाकी सब इसको खा चुके जानवर। तो मेरा तो लगता है कोई घर में पाल लेता है, कोई रख लेता है। नहीं भाई, ये तो बैंड है। अगर इसको अपन जंगली पशु है और राष्ट्रीय पक्षी है, इसको पालने में अगर घर में पालते हैं तो अपने ऊपर जुर्माना होता है। तो इसकी देखरेख करनी चाहिए लोगों को। ये अभी एक मिला है, पता नहीं और भी कितना इस हालत में यह मिला है। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से कह रहा हूँ, थोड़ा इसका ध्यान रखा जाए। जांच होनी चाहिए इस पक्षी की। बिल्कुल जाँच होनी चाहिए, किस तरह से मरा, क्या मरा। आपका नाम? मेरा मनोज।